The Adventures of Toto Part 2. We have seen that how grandfather bought Toto from a Tonga driver for the sum of 5 rupees, and now we see what all he does in his house. Toto was taken by grandfather in a canvas bag when he went to Saharanpur to take his pension. Now Toto naturally performed a great show at the station, and you will see. Toto remained in the bag as far as Saharanpur, but while grandfather was producing his ticket at the railway turnstile, Toto suddenly poked his head out of the bag and gave the ticket collector a wide grin. Now Toto was very silent, very calm and composed as far as Saharanpur was concerned. But जैसे ही सहारनपुर में grandfather अपना ticket दिखा रहे थे उस पर खड़े होकर to the ticket checker, at that time Toto poked out his head. He pushed out his head out of the bag and gave the ticket collector a wide grin. Grin means एक बड़ी चौड़ी सी मुंह खोलकर grin दी उसने, showed his teeth, को मुस्कुराता है Toto. The poor man was taken aback. Taken aback means he was greatly surprised. But with great presence of mind and much to grandfather's annoyance, he said, "Sir, you have a dog with you?" और एकदम से he showed asked grandfather, "Sir, have you got a dog? You will have to pay for it accordingly. Then you have to pay the ticket for the dog also." In vain did grandfather take Toto out of the bag. In vain means बेकार में grandfather ने उसको उससे निकाला, just to show him what it is. In vain means uselessly. In vain did he try to prove that a monkey did not qualify as a dog, or uselessly. In vain means uselessly. उन्होंने prove करने की कोशिश की कि monkey is not a dog, and so he will not give his ticket. Or even as a quadruped. As a quadruped means four-legged animal. Toto was classified a dog by the ticket collector. But finally, ticket collector ने classify किया कि Toto is a dog और उसका ticket लेना पड़ेगा. And 3 rupees was the sum handed over as his fare. और उसका fare एक ticket के तौर पे उसको पैसे दिए गए 3 rupees. Then grandfather, just to get his own back, took from his pocket a pet tortoise and said, "What must I pay for this since you charge all the animals?" Grandfather ने अपनी pocket से एक tortoise निकाला, pet tortoise, और कहा, "Sir, जब आप सारे animals का charge लेते हैं तो बताइए मैं इसका कितना पैसे दूँ?" The ticket collector looked closely at the tortoise, prodded it. उसने उसको ध्यान से देखा, prod किया, उसको अच्छे से push किया with his forefinger, gave grandfather a pleased and triumphant look, और एकदम से बड़ी अच्छे से बड़े felt happy सा एक rejoicing सा look दिया grandfather को, बड़ी खुशी की तरह से देखा. "No charge, it is not a dog." और उसने कहा, "Sir, नहीं, हम इसका कोई charge नहीं लेंगे क्योंकि ये कोई dog नहीं है." When Toto was finally accepted by grandmother, he was given a comfortable home in the stable, where he had for a companion the family donkey Nana. Now, जब grandmother को बताया गया and she accepted के चलो, he is now in her house. Now he was given a place in the stable. Stable is where the horses are stationed, रखे जाते हैं. और उसका जो companion था, friend था, वो था donkey, family donkey. Its name was Nana. On Toto's first sight in the stable, grandfather paid him a visit to see if he was comfortable. और Toto को जो first night वो stable में रुका, तो grandfather ने देखा कि चलो जाके देखता हूँ कि whether he is okay or not. To his surprise, he found Nana without apparent cause pulling at her halter and trying to keep her head as far as possible from a bundle of hay. और grandfather के surprise के लिए Nana without any apparent cause, apparent cause means without any visible reason, जो Nana है वो अपने halter से अपनी belt को जो है बार बार rope को खींचे जा रही है and अपना सर वहाँ से हटा रही है from the bundle of hay. She was not eating hay. Grandfather gave Nana slap across her haunches. और grandfather ने ये सब देखा तो Nana को एक तेज उसके haunches पे, haunches are hind part of an animal with 4 legs. पिछली जो टांग का हिस्सा होता है उसे कहते हैं haunches. उसके haunches पे एक slap किया and she jerked back. और उसने एकदम jerk लिया. Jerk means she moved suddenly back, dragging Toto with her. और उसके साथ Toto भी drag हो रहा था, pulled. और Toto भी उसके साथ पीछे pull हो गया. He had fastened onto her long ears with his sharp little teeth. और जब देखा कि Toto जो है was fastening, Toto ने उसके कानों को, Nana के कानों को बड़ी तेज अपने दांतों से पकड़ रखा है. तो that is why she was doing all that.
टोटो एंड नाना नेवर बिकेम फ्रेंड्स, उसके बाद वो कभी दोस्त नहीं बन पाए. अ ग्रेट ट्रीट फॉर टोटो ड्यूरिंग कोल्ड विंटर इवनिंग्स वॉज द लार्ज बोल ऑफ वॉर्म वाटर गिवन हिम बाय ग्रैंड मदर फॉर हिज बाथ. और एक ग्रेट ट्रीट टोटो के लिए था ग्रेट कोल्ड विंटर इवनिंग्स के लिए, जब ग्रैंड मदर ने उसके लिए एक बड़ा सा बोल गर्म पानी का तैयार किया नहाने के लिए. ही वुड कनिंगली टेस्ट द टेम्परेचर विद हिज हैंड. अब देखो मंकी होता तो बड़ा क्लेवर है, बड़ी कनिंगली, बड़ी क्लेवरली ना टोटो पहले अपना टेम्परेचर उसमें हाथ डाल के अपना टेम्परेचर चेक किया. देन ग्रेजुअली स्टेप इन टू द बाथ, तब उस बोल के अंदर वो अंदर जाता है. फर्स्ट वन फुट देन द अदर, पहले एक पैर रखा फिर दूसरा रखा. एज ही हैड सीन मी डूइंग, जैसे उसने नैरेटर को देखा. अंटिल ही वॉज इन टू द वॉटर अप टू हिज नेक, जब तक कि पानी उसके नेक तक नहीं आ गया. वंस कम्फर्टेबल ही वुड टेक द सोप इन हिज हैंड्स और फीट एंड रब हिमसेल्फ ऑल ओवर. और जब वो पानी में कम्फर्टेबल हो गया फिर उसने सोप से अपने फीट और हैंड्स को रब किया. वेन द वॉटर बिकेम कोल्ड ही वुड गेट आउट एंड रन एज क्विकली एज ही कुड टू द किचन फायर इन ऑर्डर टू ड्राई हिमसेल्फ. उसके बाद वो किचन में जाता है अपने आप को सुखाने के लिए. इफ एनी वन लव्ड एट हिम ड्यूरिंग दिस परफॉर्मेंस टोटोज फीलिंग्स वुड बी हर्ट एंड ही वुड रिफ्यूज टू गो ऑन विद हिज बाथ. और अगर इस बीच उसके ऊपर कोई हंसता है उसके इस परफॉर्मेंस के पीछे, देन ही इज हर्ट और वह फिर दोबारा नहाता नहीं है. वन डे टोटो नियरली सक्सीडेड इन बॉइलिंग हिमसेल्फ अलाइव. और एक दिन तो टोटो ने क्या किया कि वो अपने आप को जिंदा ही जला लेता. नाउ सी हाउ. अ लार्ज किचन केटल हैड बीन लेफ्ट ऑन द फायर टू बॉइल फॉर टी फॉर एंड टोटो फाइंडिंग हिमसेल्फ विद नथिंग बेटर टू डू डिसाइडेड टू रिमूव द लेड. एक बार किचन में एक केटल बॉयल होने के लिए रखा था टी के लिए. नाउ टोटो सेड फाउंड दैट नोबडी इज विद हिम एंड ही ओपनड दैट लेड, उसने उसका ढक्कन हटा दिया. फाइंडिंग द वॉटर जस्ट वॉर्म एनफ फॉर अ बाथ ही गॉट इन, और उसने देखा ये पानी बिल्कुल नहाने के लिए ठीक है, वो उस केटल के अंदर चला गया. विद हिज हेड स्टिकिंग आउट फ्रॉम द ओपन केटल, सिर्फ उसका मुंह केटल से बाहर था. दिस वॉज जस्ट फाइन फॉर अ वाइल अंटिल द वॉटर बिगैन टू बॉइल, जब तक ठीक था लेकिन जब पानी तेजी से बॉइल होने लगा, टोटो देन रेज हिमसेल्फ अ लिटिल बिट बट फाइंडिंग इट कोल्ड आउटसाइड सैट डाउन अगेन. फिर टोटो ने देखा कि बाहर तो बड़ा ठंडा है, वो फिर अंदर बैठ गया. ही कंटिन्यूड हॉपिंग अप एंड डाउन फॉर सम टाइम, हॉपिंग मीन्स जंपिंग, और इस तरह से वो जंप करता रहा कभी अंदर कभी बाहर फॉर सम टाइम. अंटिल ग्रैंड मदर अराइव्ड एंड होल्ड हिम हाफ बॉइल्ड आउट ऑफ द केटल, और जब तक वहाँ ग्रैंड मदर नहीं आई, एंड देन शी होल्ड हिम, होल्ड मीन्स पुल्ड हिम आउटसाइड, ही वॉज हाफ बॉइल्ड फ्रॉम द किचन. इफ देर इज अ पार्ट ऑफ द ब्रेन स्पेशली डेवलप्ड टू दिस मिस्चिफ, दैट पार्ट वॉज लार्जली डेवलप्ड इन टोटो. कह रहे हैं अगर किसी ब्रेन में कोई हिस्सा जो है मिस्चिफ के लिए होता है तो टोटो में वो मिस्चिफ वाला पार्ट कुछ ज़्यादा ही था. मीन्स ही वॉज मोर मिस्चिवस. ही वॉज ऑलवेज टियरिंग थिंग्स टू पीसेज, हर चीज़ वो तो फाड़ता था. वेन एवर वन ऑफ माई आंट्स केम नियर हिम ही मेड एवरी एफर्ट टू गेट होल्ड ऑफ अ ड्रेस एंड टियर अ होल इन इट. जब भी उसके नरेटर की कोई आंट उसके पास जाती वो उसमें ज़रूर होल बना देता था. वन डे एट लंच टाइम अ लार्ज डिश ऑफ पुलाव स्टूड इन द सेंटर ऑफ द डाइनिंग टेबल. एक बड़ी सी पुलाव की डिश बीच में रखी हुई डाइनिंग टेबल पे. वी एंटर्ड द रूम टू फाइंड टोटो स्टफिंग हिमसेल्फ विद राइस. उन्होंने रूम में जाके देखा कि टोटो जो है स्टफिंग कर रहा है. स्टफिंग मीन्स ही वॉज ईटिंग अ लॉट, खूब सारा अपने मुँह में भर के बैठा है राइस. माई ग्रैंड मदर स्क्रीम्ड, ग्रैंड मदर शाउटेड एंड टोटो थ्री यू अ प्लेट एट हर. टोटो ने क्या किया, मिस्चिवलियसली उसके ऊपर ही प्लेट देकर मारी. वन ऑफ माई आंट्स रश्ड फॉरवर्ड एंड रिसीव्ड अ ग्लास ऑफ वाटर इन द फेस. जैसे ही एक आंट आगे जाती है बचाने के लिए, उसने उस आंट के मुँह पर पानी फेंक दिया ग्लास. वेन ग्रैंड फादर अराइव, टोटो पिक्ड अप द डिश ऑफ पुलाव एंड मेड इज एग्जिट थ्रू अ विंडो. एंड वेन ग्रैंड फादर केम टू द रेस्क्यू, बचाने के लिए आगे आए, देन ही पिक्ड अप द डिश ऑफ पुलाव और वो विंडो से एग्जिट कर गया, एस्केप्ड. वी फाउंड हिम इन द ब्रांचेस ऑफ द जैकफ्रूट ट्री, द डिश स्टिल इन हिज आर्म्स एंड देन ही वॉज सिटिंग ऑन द जैकफ्रूट ट्री. उसके ऊपर वो ट्री के ऊपर बैठा हुआ था, कटहल का पेड़ कहते हैं बेटा जैकफ्रूट ट्री को, और वहाँ से डिश उसके हाथ में थी. ही रिमेंड देयर ऑल आफ्टरनून, पूरा आफ्टरनून वहीं बैठा रहा, ईटिंग स्लोली थ्रू द राइस, डिटरमाइंड ऑन फिशिंग एवरी ग्रेन. वो डिटरमाइंड था, पक्का उसने इरादा बनाया हुआ था कि पूरा खत्म करेगा पुलाव. एंड देन इन ऑर्डर टू स्पाइट ग्रैंड मदर हु हैड स्क्रीम्ड एट हिम, ही थ्रू द डिश डाउन फ्रॉम द ट्री. और फिर ग्रैंड मदर को चिढ़ाने के लिए, जस्ट टू स्पाइट हर, जस्ट टू हर्ट हर, उसने जो है वो ऊपर से डिश फेंक दी. एंड चैटर्ड विद डिलाइट व्हेन इट ब्रोक इनटू 100 पीसेस. और जब प्लेट टूट गई, ही वॉज वेरी हैप्पी, वेरी डिलाइटेड, वेरी वेरी हैप्पी. ऑब्वियसली
एंड ऑफ कोर्स ऑब्वियसली मींस क्लियरली टोटो वाज नॉट द सॉर्ट ऑफ पेट वी कुड कीप फॉर लॉन्ग. तो नरेटर कहता है कि नेचुरली टोटो इस तरह का पेट नहीं था जिसे घर पर रखा जा सकता है. इवन ग्रैंड फादर रियलाइज्ड वी वर नॉट वेल टू डू एंड कुड नॉट अफोर्ड द फ्रीक्वेंट लॉस ऑफ डिशेज क्लोथ्स कर्टन्स वॉल पेपर. कह रहे हैं हम इतने अमीर नहीं थे एंड वी कुड नॉट अफोर्ड द लॉस ऑफ द डिशेज, जैसे वो फाड़ता था तोड़ता था सामान. सो ग्रैंड फादर फाउंड द टोंगा ड्राइवर एंड सोल्ड टोटो बैक टू हिम फॉर ओनली 3 रुपीज़. और ग्रैंड फादर ने उसी टोंगा वाला को पकड़ा और उसको दोबारा से उसको बेच दिया. सो दिस वॉज ऑल अबाउट एडवेंचर्स ऑफ टोटो. आई होप यू लाइक द स्टोरी. थैंक यू. स्टे हैप्पी, स्टे सेफ.